हाँ आपका मोहन सिंह। मोहन सिंह की क्या उम्र हो गई? 65। 65 साल। क्या तकलीफ है अभी? ये दंदनाहट हो रही है। या कितना टाइम हो गया इसको? इसको अठवाडिया हो गए सर। अठवाडिये बोले तो 8 दिन। 8 दिन। उससे पहले कोई तकलीफ रही है? नहीं, ऐसा तो नहीं था। कोई गर्दन में दर्द होता हो, कोई नींद लेने में दिक्कत आती हो, नहीं, चक्कर नहीं। आते हो? नहीं। बोल देना जो भी हो जाए। हैं? ये वाली जगह इधर इधर नहीं। और देखना, इधर देखना कहीं आता नहीं। देखना नहीं। जी, ठीक है। गर्दन को पीछे लाना आप, है ना? लाओ, पीछे करो, पीछे करो, पीछे करो, पीछे करो, पीछे करो, पीछे करो, आगे ले जाओ। अरे घबराओ मत, कहीं नहीं टूट। यहाँ लो। डीलर हाथ को यूं पीछे पीछे आना।